क्या आप भी पोलाइट दिखने के चक्कर में अपनी चीख को अंदर ही रोक लेते हैं? डोंट डू इट। आप अनजाने में अपनी जान खतरे में डाल रहे हैं। हम अक्सर मीटिंग्स या पब्लिक में चीख को होल्ड कर लेते हैं, लेकिन साइंस के हिसाब से आप लिटरली अपने सिर के अंदर एक छोटा सा बम फोड़ रहे हैं। चलिए जूम इन करते हैं। एक नॉर्मल चीख 150 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से ट्रेवल करती है। अब जैसे ही आप नाक और मुंह बंद करते हैं तो वो मैसिव एयर प्रेशर बाहर निकलने की जगह वापस आपके बॉडी में डाइवर्ट हो जाता है, और ये बैक प्रेशर नॉर्मल से कई गुना ज्यादा होता है, जो आपके गले के डेलिकेट टिश्यूज जैसे फेरिंग्स में छेद कर सकता है। ये प्रेशर इतना तेज होता है कि आपके ईयर ड्रम्स तक फाड़ सकता है।